अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आप लोगों को साउंड इफेक्ट की जरूरत होगी एडिटिंग के दौरान। इस वीडियो में बहुत सारे साउंड इफेक्ट बताया गया है, उनको देख लो और लास्ट में बता दूंगा कि कैसे आप लोग उनको डाउनलोड कर सकते हो अपने मोबाइल के अंदर। रोम रोम भाइयों, अबे साले बैगन जी मंगल भवानया मंगल हारे। A few moments later. रुको जरा, सबर करो। अच्छा। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। समझ गया। दिल भर दीदीना भाई दीदीना। टेक्नोलॉजिया no. अब अपना नेक्स्ट पॉइंट है कि आप लोग साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कैसे कर सकते हो। तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल में जा सकते हो। वहाँ पर मैं रोज डेली पोस्ट करता हूँ बहुत सारे साउंड इफेक्ट एंड एडिटिंग के लिए बहुत सारे मटेरियल। मेरा एक इंस्टा का पेज है, उसके अंदर मैं रोज डेली इम्पोर्टेंट वीडियो डालता रहता हूँ, उसको भी फॉलो कर सकते हो। और टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आज वहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट और बहुत सारे मटेरियल मिल जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, बाय बाय।